हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल फैक्टलाइन सीएम। टुडे 3 फैक्टलाइन फॉर यू, सो वीडियो स्टार्ट। फर्स्ट, कोयल की ध्वनि बहुत ही मधुर होती है और सिर्फ नर कोयल ही आवाज दे सकते हैं। वुड पिकर्स, जिसे हम कटफोड़वा नाम से भी जानते हैं, 1 सेकेंड में 20 बार अपना चोट मार सकता है। थर्ड नंबर, लास्ट लाइन, हिमिंग बर्ड एक ऐसा पक्षी है जो अपने पीछे की साइड भी उड़ सकते हैं और यह 1 सेकेंड में 80 बार पंख फड़फड़ा सकते हैं। हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।